कच्ची हल्दी होती है जो, और आपको अदरक चाहिए और इसकी शहद चाहिए और थोड़ी सी काली मिर्च चाहिए। बस आपको कुछ अलग से हल्दी यानी अदरक की तरह दिखती है वो, कच्ची हल्दी होती है जो, और आपको अदरक चाहिए और इसमें तीसरी चीज शहद चाहिए और थोड़ी सी काली मिर्च चाहिए। बस आपको कुछ अलग से कोई भी चीज ऐड नहीं करनी है अपनी तरफ से, ठीक है। ये चार चीज आपको लानी है। आप कच्ची हल्दी बिल्कुल इतनी सी मात्रा लेनी है। देखिए मेरा हाथ भी पीला हो रहा है, ये क्यों हो रहा है कि मैं भी अभी उसका बना के आ रहा हूँ। मेरे घर में बच्चे हैं, उनको खांसी हो जाती है, तो मैं वही चीज ट्राई करता हूँ। इसलिए मैंने चाहा कि ये तुरंत इस पर एक वीडियो बना दूं ताकि आप लोगों के घरों में बच्चे होंगे उनको भी फायदा हो। तो कच्ची हल्दी थोड़ा सा टुकड़ा लीजिए, इतना बड़ा, ठीक है, छोटा सा बच्चों के हिसाब से थोड़ा सा ले लीजिए, यानी बच्चों के लिए 1-1.5 चम्मच उनके लिए बन जाए। तो एक इतना सा टुकड़ा ले लीजिए और इतना टुकड़ा करीब का ले लीजिए, जिससे कि 1 चम्मच रस निकल जाए अदरक का। इतना चाहिए कम से कम, ठीक है। अगर ज़्यादा छोटा बच्चा है यानी 2-3 साल का है तो फिर आप उंगलियों से चटा सकते हैं या आधा चम्मच ट्राई करें, उसकी क्वांटिटी बिल्कुल बढ़ाएं। ये मैं मतलब 5 से 10 साल के बच्चों के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। तो इतना अदरक ले लें। अब आपको अदरक का रस निकालना है, थोड़ा सा कूट लेना है और कच्ची हल्दी को कूट लेना है, दोनों को अच्छे से मिला के कपड़े से ऐसा करके इसको रस निकाल लेना है। जैसे आपको पता है कि कैसे निकालते हैं अदरक का, ठीक है। इसी तरीके से निकालते हैं, मैंने निकाला, जैसे अदरक लिया इतना बड़ा टुकड़ा और उसमें अपनी कच्ची हल्दी डाल दी और दोनों को अच्छे से कूटा है पहले कपड़े के अंदर। ऐसा कपड़ा होना चाहिए जिसमें से जो रस है वो निकल जाए, छन्ना टाइप का। तो उसमें रख के उसको कूटे अच्छे से। फिर एक कटोरी ले लो, कटोरी में कपड़ों को ऐसे अच्छे मोड़ के और उसमें से रस निकालना है सारा, ठीक है। तो कम से कम 1 चम्मच रस निकल जाना चाहिए इतना। इसमें फिर आधा चम्मच शहद ऊपर से मिला दीजिए और जो आपने काली मिर्च लिया उसका पाउडर कूट के उसको डाल दीजिए और इनको अच्छे से मिला लीजिए। अब ये 1.5 चम्मच या 2 चम्मच करीब ये चीज बन जाएगी, सारी चीजें बन जाएंगी तो इसकी क्वांटिटी 1.5 चम्मच 2 चम्मच तक बन जाती है। अब बच्चा जो है आपका 5 से 10 साल के बीच में है तो उसको पूरा की पूरा जो आपने बनाया पूरा उसको दे दीजिए और उसके ऊपर ना तो पानी पिलाइए। ये मतलब सोते समय ट्राई करना है उसके ऊपर, सोते समय ज्यादा फायदा होता है क्योंकि सुबह के बच्चों को प्यास लगती है, थोड़ी देर बाद वो पानी मांगते हैं। तो इसलिए रात को ट्राई करना है कि वो बच्चा अगर लेता है और उसके बाद सो जाता है, उसके बाद पानी मांगता नहीं है। तो पानी ट्राई नहीं करना है, ऊपर भी पानी नहीं पिलाना है कम से कम 1 से 2 घंटे तक। आप देखना जितना भी गले में कफ बच्चे के हैं और छाती में जितना भी बलगम है, ये सब कुछ पेट के रास्ते होके लेटरिन के रास्ते निकल जाएगा, ध्यान रखिए। बहुत ही गजब नुस्खा है, जरूर ट्राई करना। खासकर सर्दियों में बच्चों को ये प्रॉब्लम बहुत ज्यादा होती है। ये नुस्खा गर्मियों में काम करता है, ठीक है। तो सर्दियों में अब ये चीजें